प्रक्रिया कब तक पूरी कर ली जाएगी और उम्मीदवारों का सिलेक्शन और ज्वाइनिंग का प्रोसेस कब तक पूरा कर लिया जाएगा? क्या इसकी कोई टाइमलाइन बनाई है आप लोगों ने? ज्वाइनिंग तो मैं नहीं बता पाऊंगा, बट जो सीबीटी वन का रिजल्ट निकला है, तो सीबीटी 2 का एग्जाम जो है हम लोग 14 फरवरी से 18 फरवरी के बीच 2022 में करेंगे। मतलब करीब 1 महीने से कम टाइम बाकी है। और इसके बाद हम लोग हर संभव कोशिश करेंगे कि सीबीटी 2 का रिजल्ट 15 मार्च 22 तक दे दें। अब इसमें क्या है कि कई कैटेगरीज हैं जिनमें टाइपिंग टेस्ट होता है, जैसे क्लर्क कम टाइपिस्ट है, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है, अकाउंट असिस्टेंट है, तो इनमें टाइपिंग टेस्ट होता है। इसी तरह से एएसएम है जो लेवल 6 का पोस्ट है, इसमें एक तरह का साइकोलॉजिकल टेस्ट जिसको कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट कहते हैं वो होता है। सब सारा ऑनलाइन टेस्ट होता है। तो इन टेस्ट में काफी लोग रहेंगे, इनको हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि अप्रैल में इसको खत्म कर दिया जाए। और इसके बाद फिर फाइनल स्टेज जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का स्टेज होता है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का स्टेज हम लोग अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि मई जून में इसको खत्म कर लिया जाए। उसके बाद फिर मेडिकल और इम्पैनलमेंट और ज्वाइनिंग होगा। मतलब ये हमारी प्लानिंग है और हम लोग इस पे पूरी तरह से होपफुल हैं और जुटे हुए हैं। सिद्धार्थ।